वेलकम टू अरमान्स कॉर्नर चैनल। आज हम बदलते मौसम में खांसी जुकाम बलगम रेशा जैसी परेशानी को दूर करने के लिए एक आयुर्वेदिक मेडिसिन तैयार करेंगे। हमें यहाँ पे त्रिफला चूर्ण चाहिए। ये आंवला, हरड़ और बहेड़ा इसमें होता है और मेन इंग्रेडिएंट हमारा बहेड़ा है। बहेड़ा फेफड़ों को साफ़ करता है और कफ को कंट्रोल करता है। तो चलिए तैयार करते हैं। यहाँ पे मैंने ली है 10-15 काली मिर्च, मुलट्ठी और दालचीनी। अब इनको पीस लेते हैं। पहले काली मिर्च जो है वो कफ को कंट्रोल करती है। 2 चम्मच देसी घी लेना है। अब हम त्रिफला चूर्ण जो है वो इसमें डालेंगे। इसमें आंवला, हरड़ और बहेड़ा होता है। जो बहेड़ा होता है, अगर इसे अकेला लिया जाए तो ये काफ़ी गर्म होता है, शरीर में गर्मी को बढ़ा देता है, इसलिए इसे और चीज़ों के साथ मिक्स करके लेंगे। इस प्रकार लेने से गर्मी ये बॉडी में बढ़ने नहीं देता, बैलेंस कर देता है। ऐसे खाने से बॉडी में तेजाबी नहीं बनता। जितना आपने त्रिफला चूर्ण लिया था, मैंने 100 ग्राम लिया था जहाँ पे, और 100 ग्राम ही मैं गुड़ ले रही हूँ। जितना आप चूर्ण लोगे त्रिफला चूर्ण, उतना ही आपको गुड़ लेना है। स्लो फ्लेम पे धीरे धीरे इसको चलाना है। ये मेडिसिन वात, पित्त और कफ को बैलेंस करती है और हमें खांसी, जुकाम, नज़ला, बलगम जैसी परेशानियों से बचाती है। हार्ट के रोगियों के लिए भी ये सेफ़ है, ले सकते हैं वो। और जिन लोगों को जल्दी से टाइफाइड हो जाता है वो लोग भी लेंगे अगर, तो उनको भी फ़ायदा मिलेगा। जोड़ों में दर्द है वो लोग भी लें, उनको भी काफ़ी राहत इसमें मिलेगी। काली मिर्च, मुलट्ठी और दालचीनी हमने पीस ली है, उसे भी डाल देंगे। मौसम बदल रहा है तो सभी को खांसी, जुकाम, नज़ला ऐसे हो ही जाता है थोड़ा बहुत। तो आप इस आयुर्वेदिक मेडिसिन को ज़रूर लें, इसका कोई नुकसान भी नहीं है। 1 चम्मच काला नमक भी इसमें ऐड करेंगे। नमक गले को साफ़ रखता है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे थोड़ी देर के लिए और चलाएंगे। अब हमें इसकी ऐसे छोटी छोटी गोलियां बना लेनी हैं। आप हर रोज़ इसे 2 गोलियां सुबह और 2 गोलियां शाम को ले सकते हो, या फिर एक एक भी ले सकते हो। 2 से ज़्यादा नहीं लेनी है। और इसे 1 महीना लगातार लें तो खांसी, जुकाम, बलगम से काफ़ी ज़्यादा राहत हमें मिलती है। एक मेडिसिन है, पूरी तरह से सेफ़ है, कोई भी इसे ले सकता है। आपको मेरा आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और जल्दी ही मिलेंगे एक और नए वीडियो के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।